तो हेलो गाइस, वेलकम टू व्लॉग। कौन है ये लोग? मतलब आप सोच रहे होगे आज कि व्लॉग ये क्यों शुरू कर रहा है, मतलब चैनल कार्तिक भाई का है, लेकिन बात ऐसी है कार्तिक भाई बिजी है फ़ोन में। कार्तिक भाई इतना भी नहीं बिजी होना होता, ऑडियंस भी है यहाँ पे, हम आपकी देखना। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। तो आज हम आ रखे हैं कार्तिक भाई के घर पे। आज हम आपको करवाएंगे गाड़ी की साउंड टेस्ट। ओके। क्योंकि कार्तिक भाई ने बोला है कि अभी उसमें एग्जॉस्ट वगैरह है नहीं जो ओरिजिनल है, मतलब कंपनी की साइड से आ रखा है। तो आज हम आपको केवल उसी की साउंड चेक करवाएंगे और उसके बाद डिसाइड करेंगे कि इसमें एग्जॉस्ट सही लगेगा कि नहीं। क्यों भाई कार्तिक भाई? तो यार भाई साहब, आज पता क्या होगा गाइस, मतलब कि मेरे को दिमाग में प्लान आया कि मतलब आज हम लोग आप लोगों को साउंड चेक करवाते। पता क्यों? क्योंकि आज मैं ना थोड़ा बाहर से गाड़ी लेके घूम के वैसे नॉर्मली आ रहा था यार। तो मेरे को करीबन 10-15 दिन हो गए, मैंने बाइक नहीं लाई यार। तो आज मैं बाइक लेके आ रहा था, तो भाई साहब गर्ल्स के, बॉयज़ के, लड़कों के, बाजार साइड में निकला, गाड़ी की साउंड इतनी क्लियर, आप लोग यकीन नहीं मानोगे मेरी बात का बिल्कुल भी यार। अच्छा, हमको सिखा रिया है। शुभम को मैंने तो ये फोन किया, शुभम का आज फटाफट से होगा अभी और मैं सो रहा था, अच्छा खासा पड़ा और सो रहा हूँ मैं, वहाँ सपने देख रहा हूँ बढ़िया बढ़िया। तो यार पर इतने में भाई की कॉल आती है और अचानक से सपने में ही भाई दिखता है सर पे खड़ा हुआ मेरे। अब तो बताओ। भाई अरे कहना क्या चाहते हो? साहब, आज हम आपको दिखाएंगे N160 की साउंड। आप लोग जानते हो मेरी गाड़ी में कोई एग्जॉस्ट वगैरह नहीं है, Natural है पूरी, तब भी गाइस natural। मैं आपको एक बार कि अपनी बाइक दिखाऊंगा कि मेरी गाड़ी में कोई एग्जॉस्ट है नहीं है। तो चलो चलते हैं गाइस, हम लोग एग्जॉस्ट चलो चलते हैं। कार्तिक भाई चल चुके हैं अपना वीडियो चेक करने के लिए, फ़ोटोज़ वगैरह भी खींचेंगे बाद में। यहाँ चल रहा है टीवी। तो यार आप सब लोग चेक कर सकते हो, सैमसंग गाड़ी भाई के लिए यहाँ पर शादी है एंड आप लोगों के लिए तो आप सब लोग अभी चेक करो भाई साहब, तुम्हारे भाई ने कोई गाड़ी में देखो एग्जॉस्ट नहीं है। देखो जो जो कंपनी की साइड से डला हुआ आता है तो ना। भाई साहब आप सब लोग चेक कर सकते हो। देखो गाइस, जो कंपनी वाला हम लोगों को देती है स्टॉक, जो कि गाड़ी का जो सिलेंसर आता है ओरिजिनल गाड़ी में गाइस, वही सिलेंसर लगा रखा है इस टाइम हम लोगों ने, हमने कोई चेंज नहीं किया। एंड अभी आप सब लोग देख सकते हो भाई साहब कितनी गाड़ी क्यूट लग रही है इस टाइम पर मेरी। ये देखो यार भाई साहब। एंड अभी हम लोग आप लोगों को लास्ट टाइम देखने वाले, उसमें कोई एग्जॉस्ट वगैरह नहीं है। एंड गाइस अब हम लोग चेक करते हैं कि गाड़ी की साउंड कैसी आएगी। तो चलो चलते हैं भाई साहब साउंड चेक करने के लिए यार। तो आगे की आपकी वीडियो शुभम आपको दिखाएगा। तो गाइस आज ना घर में गाली मिलने वाली है बहुत गंदी तरह से। गाली तो तुम्हें मिलेगी, और तुमने मेरे को जो कैमरा मैन बनाया उसकी फीस कौन देगा? क्योंकि यार मैं ना गाड़ी में कभी यहाँ पे ऐसा साउंड नहीं दिखाता है किसी को भी, बट आज कि आप सबके लिए यार साउंड टेस्ट कराने के लिए हम लोग गए हैं गाड़ी का बोर्ड भाई साहब। तो यार थोड़ा सा गाड़ी देखो गाइस, क्या प्यारी लग रही है गाड़ी, इसने क्या बढ़िया करवाई है। मेरा फर्स्ट लुक ऐसा था ना गाड़ी पे, इसने आपको मेरा रिएक्शन दिखाया नहीं होगा क्योंकि ये लेट नाइट आए थे बहुत ज़्यादा। तो भाई साहब हम लोग चेक करते हैं गाड़ी की साउंड। कार्तिक भाई इतनी दूर से आपकी साउंड नहीं पहुंचेगी कैमरे तक। बात तो सही है। तो भाई आप रेडी हो? मैं तो रेडी हूँ, तैयार बैठा हूँ मैं तो बस। गाइस आप यकीन नहीं मानोगे, जब इसने गाड़ी करवाई थी ना, मेरा फर्स्ट रिएक्शन बहुत बढ़िया था इसका। तो कार्तिक भाई शुरू कर दो। या ब्रो बस तुम बैठ के कहूँ यार, नॉर्मल खड़ी खड़ी तुम। तू खड़ा रहे यार, मैं देख लूँगा। जब आप भाई गाली खाने के लिए तैयार कार्तिक भाई? या ओ गाइस साउंड, ओ भाई क्या साउंड है कार्तिक भाई, इधर देखो यार। मेरा मुंह तो निकाला हो गया, मैं नीचे ही बैठा हूँ। तो यार भाई साहब इस टाइम पर आप लोग साउंड चेक कर सकते हो, कि कितनी ऑसम साउंड आ रही है, इनके क्या ही साउंड थी भाई साहब गाड़ी की इसकी यार। गाड़ी की मजा साउंड आया भाई साहब, एक दो टेस्ट और लेंगे। एंड अभी हमने गाड़ी की आवाज इसलिए बंद कर दी कि शुभम ना जस्ट यहाँ सिलेंडर के पास बैठा हुआ था। मैं यहीं बैठा हूँ बिल्कुल। के मुंह पे जो इसकी प्रेशर की आवाज आ रही थी ना, तो थोड़ा सा मेरे को साउंड रोकना पड़ गया यार। मैं बिल्कुल यहीं बैठा हुआ था, बिल्कुल यहीं पे। मैं सोचा था आज मेरा मुंह जाएगा पहले, तो सबसे पहले। तो भाई अभी लोग सोच रहे हैं कि 2 मिनट वेट करें, फिर आपको दोबारा साउंड ही लगता है, इसको वेट करो 2 मिनट अभी आप लोग। तो कार्तिक भाई गाड़ी घुमा रहे हैं, आप देखते हैं आप कैसे में टेस्ट लेना है। कार्तिक भाई कैसे में लेना है आपकी बात? अब ये वाला टेस्ट है भाई के हिसाब से दोबारा ना। ओ भाई गाड़ी तो तुमने ले ली, हिल तुम पे रही है नहीं है। देखो भाई साहब, ये बार अब साइड में टेस्ट लेंगे गाइस हम लोग। यहाँ पे केवल
स्टॉक ही स्टॉक है और कुछ नहीं। पैन का लॉक लगाती है बस और कुछ नहीं। बंद ही करना पाएगा यहाँ पर। तो गाड़ी जाते गंदी साउंड दे रहा है सीरियसली यार। मतलब हम सोच रहे हैं कि भाई सब सिर्फ एग्जॉस्ट लगवाए ना लगवाए। अगर एग्जॉस्ट लगवाना है तो भाई साहब आप लोग कमेंट करना कि एग्जॉस्ट लगवाना, तो आप बताओ, हम लोग तभी एग्जॉस्ट लगवा देंगे। और आप लोग मना करोगे कि एग्जॉस्ट नहीं लगवाना तो भाई हम लोग एग्जॉस्ट नहीं लगवाएंगे यार। मैं तो कह रहा हूँ मत लगवाओ भाई, बहुत तेज आप साउंड लोग है। बस कमेंट करके बताओ कि गाइस हमारी बाइक पे गाइस ये सोच ले, लगना चाहिए। भाई लोग ये सोच लेते हैं इसके पीछे मैंने बैठना है, पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं तेरी। तो मेरा भी सोच लेना थोड़ा सा, इसी का मत सोचना। अगर आप लोग कहोगे कि एग्जॉस्ट लगना है तो भाई साहब 100% तुम्हारा भाई मान लिए गाड़ी में एग्जॉस्ट लगवाएगा। अगर तुम्हें यही साउंड प्यारी लग रही है तो एग्जॉस्ट नहीं लगेगा भाई साहब। तो देख लो कार्तिक, मजा आ गया भाई साहब। वो इस कमेंट टाइम में पे। गाइस बताएंगे हमारे बिल्कुल यार, वो मतलब कि आप सब लोग बताओगे मतलब भाई comment लोग में। बताएंगे कमेंट में लगाना चाहिए कि नहीं। अब आप लोग बताना कि कमेंट में कि गाइस एग्जॉस्ट लगवाना है नहीं लगवाना है, क्योंकि इस टाइम पर भाई साहब मेरी चाबी भी हीट मार चुकी है। चाबी छोड़ो, इंजन गाड़ी भी हीट मार रही है भाई साहब। अभी तो मंदिर मजा से ही आ गया यार। तुम भी हीट मारो तो guys। चलते हैं हम लोग। कार्तिक भाई मेरे कान का फालूदा हो गया है, अगर कान खराब हुआ इलाज के पैसे आपसे दूंगा। तो भाई साहब इस टाइम पर आप लोगों ने देखा होगा बाहर कितना मजा आया। मतलब कि मेरे को थोड़ा मतलब गाली मिली अभी, मतलब इधर से थोड़ी मतलब गाली की साउंड नहीं आई गाइस, वो अलग बात है। बट यहाँ से ना मतलब साइड से भी गाली आई थी। वो होती है, वो तो आती नहीं है। अभी मतलब कि इस टाइम पर मेरे को गाइस पूरा मजा आया साउंड चेक करा के। तो बस आप लोग मेरे को बताना कि आपको मेरी गाड़ी की मतलब साउंड कितनी प्यारी लगी। एंड आप सब लोग गाइस प्लीज कमेंट करना वीडियो में कि मतलब कि एग्जॉस्ट लगवाना है या नहीं लगवाना। अगर आप बोलोगे एग्जॉस्ट लगवाना है तो एग्जॉस्ट लगेगा, आप लोगों को एग्जॉस्ट नहीं लगवाना तो नहीं लगेगा यार 100%। बट आप सब लोग मेरे को कमेंट करो, अगर आप कमेंट में मतलब ज़्यादातर हुआ एग्जॉस्ट लगवाना है तुम्हारा भाई एग्जॉस्ट लगवाएगा, अगर नहीं हुआ तो तुम्हारा भाई नॉर्मल गाड़ी रखेगा, ऐसे चलाएगा। मैं तो कह रहा हूँ ऐसे में भी अच्छी है, बाकी भाई लोग बताएंगे अपने। अब वो तो मतलब भाई लोगों पर डिपेंड है, मतलब भाई साहब की लोग गाड़ी बताएंगे में आराम से। लगने लगेगा वो तो आप लोग बताओ भाई साहब मेरे को उस टाइम पर यार लोग ना, ठीक है। क्योंकि हम बहुत ज्यादा हो रखे हैं कंफ्यूज, क्योंकि हमें साउंड अच्छी भी लग रही है बिल्कुल भाई साहब। और लोगों के रिएक्शन भी बढ़िया रहे हैं। मैं सोच रहा हूँ इसमें एग्जॉस्ट लग गया तब रिएक्शन कैसे आएंगे। बस यार वो तो देखो इनके ऊपर डिपेंड है, भाइयों के ऊपर हमारे, जो हमारे भाई हमारे पे अगर तो बताएंगे एग्जॉस्ट लगना चाहिए। एंड गाइस अगर आपको मेरे ब्लॉग अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना। कमेंट में आप लोगों मेरे को जरूर बताना प्लीज़ यार कि एग्जॉस्ट लगवाना नहीं लगवाना है। अगर आपको कमेंट नहीं करना, कमेंट में आप सब लोग प्लीज़ अपना नाम लिख के भेजिए मेरे को। ओके गाइस, एंड अपनी फैमिली मेम्बर सबका ध्यान रखिए। ओके गाइस, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग आपसे। एंड शोम भाई कुछ कहना चाहेंगे हमारी ऑडियंस को? लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट जरूर करा करो गाइस। मैं देखता हूँ, मैंने इसकी चैनल की रील्स देखी थी, नॉन सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा है। मैं कह रहा हूँ गाइस अपने भाई को सपोर्ट करो, आप सपोर्ट नहीं करोगे कौन सपोर्ट करेगा। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें। और बाकी कमेंट में बताएं कि इस पर एग्जॉस्ट लगाना चाहिए कि नहीं। चलो कार्तिक भाई चलते हैं, ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी। बाय।